मॉर्निंग गाइस, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। और हम चल रहे हैं, एक खेत को पानी देना है। 1 बीघे का खेत है। ट्रैक्टर डाली मशीन सब रखा चुका है। दिखाते हैं रोड पे। अब कार नहीं है, अब घूमनी नहीं है। 4x4 का जहाज चलता है खेत में और हम चल रहे हैं लोग। चल रहे हैं खेत की तरफ। फिलहाल यहाँ से घूमेंगे और ये देखिए इधर चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। लेकिन ठंड बहुत है, हाथ पूरा ठंडा हो गया है। ठंडा पानी के जैसा हवा चल रहा है, लेकिन चलना भी जरूरी है क्योंकि गेहूँ को रोपाए हुए भी 28 दिन तक हो चुका है। लेट हो गया है 7 दिन ठंड की वजह से। ये देखिए गाइस, चलते हैं। रास्ते भी बहुत खराब है, चलना तो है ही। इधर से फिर टर्न नहीं, इधर का गाइस रास्ता देखिए। इधर घूमे, इधर के बाद फिर इधर घूमे, घूमते रहिए, फिर इधर घूमे। ये रास्ता में सिर्फ घुमाव ही घुमाव है। ये कुआसा देख रहे हैं, कुछ दिख भी नहीं रहा है, इतना कुआसा है। हमारा काम है तो करेंगे ही, हम किसान हैं, हमें किसी का डर नहीं, ना ही ठंडा ना ही इंसान। हम लोग खुद पावर में रहते हैं। और ये रास्ता देखिए, और मशीन के पास पहुंचते हैं। देखते हैं हम लोग पहुंच गए हैं। वेट करेंगे और फिर चलाएंगे। रुकिए जी, ये रुकी और अब हम उतरेंगे और पानी के तलाश में चलेंगे। ये गाइस, वो वहां पे जाना है, वो जो दिख रहा है वहां पे चलते हैं और दिखाते हैं फिर क्या होता है। हम लोग चल रहे हैं पानी लाने के लिए। इसमें पानी आएगा, फिर मशीन को पानी भराया जाएगा और फिर चलाया जाएगा, क्योंकि वक्त काफी हो चुका है।
लेकिन क्या कहा जाए, 10:30 हो गया है। आधा घंटा 11 बजे तक चालू कर दिया जाएगा किसी भी हालत में। चलते हैं, देखते कहाँ पानी मिलेगा, क्योंकि पानी लाना बहुत ज़रूरी है। के बाद देखते हैं, फिर चलते हैं उधर से पानी लाते हैं, बहुत दूर है। इधर चल रहे हैं लोग पानी लाने, और उधर वो दूर एक उधर घर दिख रहे हैं, उधर ही चलते हैं। ये देखिए गोभी का खेती हुआ है, और ये है कि जानवर कोई नुकसान नहीं करेगा। इधर चलते हैं, ये भी गोभी का हुआ है खेती, हमारे तरफ होता है। और इसको ये देखिए गेहूं कितना बड़ा है, बड़ा हो चुका है। चलते हैं तो देखते हैं क्या होता है। चलते हैं ट्रैक्टर के पास और फिर दिखाते हैं। बस तो पानी शुरू हो चुका है, और हम लोग दिखाते हैं। ये हो रहा है, क्लिप को पानी गिरा जा रहा है। वहाँ से पानी आ रहा है। गाइस ये पानी दिला रहा है खेत में, देखिए इधर को दिला चुका है, और पूरा हो जाने के बाद दिखाते हैं। आज खेत का काम ख़त्म हो चुका, और फिर हम चलते हैं, और फिर देखिए घर चलते हैं। आज पूरा खेत का पानी दिला चुका, पूरा काम खत्म, और जो खादर फेंकना रह गया जाएगा वो 4-5 दिन के बाद अब छिटाएगा। चलते हैं, वक्त लगा 6 घंटा चली पानी वाली ट्यूबवेल चला, खत्म हो चुका है। इंशाअल्लाह फिर अब मिला जाएगा अलग का वीडियो में।